अस्सलाम वालेकुम, माय सेल्फ मायदा आसिफ। डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर वेल एंड डूइंग ग्रेट। द वीडियो ऑन द टॉपिक ऑफ एवोल्यूशन कंटेन इंस्ट्रक्टिव एंड एजुकेशनल कंटेंट दैट इज बोथ शेयरेबल एंड इजी टू रिटेन। सो लेट्स स्टार्ट। द टॉपिक ऑफ प्रेजेंटेशन इज थीरीज ऑफ एवोल्यूशन। दीज आर माई सब टॉपिक्स, वी विल डिस्कस इट वन बाय वन। फर्स्ट ऑफ ऑल we discuss about evolution. So what is evolution? Evolution is the change in phenotypic or genotypic characters with the passage of time. Evolution hamare physical appearance or genes ke appearance ko change karta slowly with the passage of time. Evolution ek slow process hai that can take many thousands even millions of years to happen. There are three types of pattern which is followed by evolving species. First one is divergent, second one is convergent, third one is parallel. Now we will discuss divergent. As the name indicates, divergent means divert from their original path. When an organism starts divergence, they become more and more dissimilar to adapt the environment. जब कोई organisms divergence start कर देता है तो वो अपने इन्वायरमेंट में बाकी रहने वाले ऑर्गेनिज्म से डिससिमिलर हो जाता है। यहाँ पे मैंने हैंड का स्ट्रक्चर बताया हुआ है। हैंड का स्ट्रक्चर, ह्यूमन के हैंड का स्ट्रक्चर बिल्कुल ही डिफरेंट है एज कम्पेयर टू द स्ट्रक्चर ऑफ डॉग। नाउ नेक्स्ट वन इज कन्वर्जन। व्हेन अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म इवॉल्व स्ट्रक्चर, ट्रेड और फीचर दैट हैव सेम फंक्शन। जब दो मुख्तलिफ तरह के ऑर्गेनिज्म एक स्ट्रक्चर इवॉल्व करते हैं और वो सेम फंक्शन परफॉर्म करता है तो उसको हम कन्वर्जेंट एवोल्यूशन कहते हैं। यहाँ मैंने विंग की एग्जांपल दी हुई है। अगर हम बैट के विंग को देखें तो उसका स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू द स्ट्रक्चर ऑफ पैरट विंग, लेकिन दोनों एक ही काम परफॉर्म कर रहे हैं जो कि फ्लाइट है। नेक्स्ट वन इज़ पैरेलल एवोल्यूशन। व्हेन टू रिलेटेड स्पीशीज अराइज फ्रॉम अ कॉमन एंसेस्टर, द टू स्पीशीज देन इवॉल्व in much the same way over time, probably in response to similar environmental selection pressure. जब दो related species एक common ancestor से arise करती हैं और environmental selection pressure उनके ऊपर इतना डाला जाता है कि वो दो different species बन जाती हैं। For example, मैंने यहाँ पर elephant की example दिया कि अगर हम ancient elephant को देखें तो वो woolly थे, जबकि modern elephant को देखें तो वो woolly नहीं है। Now next one is, this is the major topic of my presentation, nature and origin to life. It include theory of spontaneous generation. 200 year ago it was believed that life could arise spontaneously from non-living matters. पहले ये बिलीव किया जाता था कि लाइफ नॉन लिविंग मैटर से spontaneously arise हो गई। But Epicurus suggested that worms and other animal were generated from the soil or manure. Now Aristotle believed that living creatures are born spontaneously, for example maggots in rotten meat. Aristotle ये believe करता था कि life या living creatures spontaneously born हो जाती हैं। उसने example दी meat के अंदर worms जो develop हो जाती हैं वो spontaneously develop हो जाती हैं। Now second theory come, theory of special creation. All the different form of life on the planet Earth was created by supernatural power. इस थ्योरी के मुताबिक प्लैनेट अर्थ को, लाइफ को किसी सुपरनेचुरल पावर ने बनाया था। इन हिंदुइज्म गॉड ब्रह्मा क्रिएटेड दिस वर्ल्ड, बट इन क्रिश्चियंस गॉड क्रिएटेड दिस यूनिवर्स, प्लैनेट, एनिमल एंड ह्यूमन बीइंग इन 6 days. नेक्स्ट इज थ्योरी ऑफ कॉस्मोज़ोआ। It explained the presence of life on our planet, for example Earth, by assuming that it was brought from elsewhere from the universe, perhaps incorporated in some falling meteorite. But Richard in 1865 suggested that life is distributed throughout the cosmos or universe in the form of resistant spore of living form, the cosmozoa. This concept supported by Arrhenius in 1908. Evidence of life on the part of cosmos came from the discovery of fossil of microorganism. Richards के मुताबिक life distributed थी microorganisms की तरह different planets में, और इस concept को Arrhenius ने
1908 में स्पॉट किया। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के फॉसिल इस चीज़ का एविडेंस थे। थियरी ऑफ पैनस्पर्मिया, क्रिक एंड ऑर्गल रिवाइव दिस थियरी रिसेंटली। दे स्टेटिस दैट लाइफ ऑन अर्थ ओरिजिनेट फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन आउटर स्पेस। नाउ नेक्स्ट वन इज एविडेंस फ्रॉम मॉलिक्यूलर रिकॉर्ड टू डिटरमाइन हाउ क्लोजली रिलेटेड टू स्पीशीज आर इज बाय कंपेयरिंग देयर डीएनए। डीएनए सीक्वेंसिंग इज द मोस्ट डायरेक्ट एक्यूरेट एंड ऑथेंटिक टेक्निक। इन्वेस्टिगेटर्स हैव डिटरमाइंड द डीएनए बेस्ड सीक्वेंस डिफरेंस बिटवीन अ नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स। Species that share a common ancestor have few amino acid sequence difference. For example, human and chimpanzee have 2.5 difference in DNA base sequence. मतलब कि दो species कितना closely related थी, इसका evidence हम DNA sequence का difference से पता करते हैं, और ये बहुत ही authentic technique है। जैसे कि ह्यूमन और चिंपैंजी के न्यूक्लियोटाइड का डिफरेंस 2.5 है सिर्फ डीएनए बेस सीक्वेंस, और ये बहुत ही ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज़ हैं। अब हम एविडेंस लें फ्रॉम एम्ब्रियोलॉजी द डेवलपमेंटल कंपैरिजन इन एनिमल। किस तरह से वो डिवेलप कर रहे हैं उनका कंपैरिजन किया जा सकता है। एम्ब्रियो ऑफ मैनी वर्टिब्रेट स्पीशीज़ डिवेलप इन सिमिलर वे। Their tissues from the same way as embryonic cell divide, differentiate and interact. But Ernst Haeckel states that every animal during its development repeat the ancestral history. For example, human embryo show presence of gills and tails. Next, ये इसकी डायग्राम है किस तरह से डिवेलपमेंट हो रही है मैन की। सेकेंड स्टेज तक तकरीबन डिवेलपमेंट सेम है मैन और पिक की, इसी तरह से बर्ड, टर्टल एंड फिश। थर्ड में आके आप देखते हैं कि ये बिल्कुल डिफरेंट बन जाते हैं। नेक्स्ट वन इज एविडेंस फ्रॉम पैलेंटोलॉजी। साइंस विच डील विद द स्टडी ऑफ फॉसिल इज कॉल्ड पैलेंटोलॉजी। इट इंक्लूड बोथ फॉसिल ऑफ प्लांट एंड एनिमल। फॉसिल रिकॉर्ड मेड अप ऑफ ऑल द फॉसिल ever discover on the earth. It provide the evidence that species change over time. Scientists recreate the physical appearance of species on the basis of fossil evidence. जैसे जैसे वक्त गुजरता गया हमें और एविडेंस मिलते गए। उन एविडेंस की बेस पे हम लोगों ने जो पुराने एविडेंस थे फॉसिल्स थे उनको रीअपेयर किया, उनकी अपेयरेंस को चेंज किया। जैसे कि पहले हम डायनासोर की अपेयरेंस किसी और तरीके से उसको लेते थे, अब फिर वो चेंज होते होते एक प्रॉपर हमें एविडेंस मिल गया। नेक्स्ट वन इज मॉडर्न सिंथेटिक थ्योरी। मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ एवोल्यूशन कंबाइंस द आइडिया ऑफ मेंडलिज्म गिवन बाय मेंडल, द कंसेप्ट ऑफ नेचुरल सिलेक्शन गिवन बाय डार्विन, फिनोमेना ऑफ म्यूटेशन गिवन बाय डी वेराइज, आइसोलेशन थ्योरी गिवन बाय वेंगर एंड ऑल द लेटेस्ट नॉलेज गेन फ्रॉम द डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ जेनेटिक्स इनटू वन थ्योरी। Then this theory is called modern synthetic theory. It includes two fundamental patterns, microevolution, macroevolution. Macroevolution, a change in species over a long time period in which some species dying out and new species emerging. Means to say that एक change ऐसा आता है जो कि एक species को मतलब जिसमें नई species बनती जाती हैं। एविडेंस ऑफ मेजर बायोलॉजिकल चेंज फाउंड इन फॉसिल रिकॉर्ड। फॉसिल रिकॉर्ड में हमें इस चीज़ का एविडेंस मिलता है कि किस तरह से एक स्पीशी ने एवोल्यूशन इख्तियार करके अपने आप को बिल्कुल ही चेंज कर लिया है। नेक्स्ट वन इज माइक्रो एवोल्यूशन। इट रेफर टू चेंज इन एलील फ्रीक्वेंसी फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन इन अ ग्रुप ऑफ इंटरब्रीडिंग ऑर्गेनिज्म। इट अकर ऑन स्मॉलेस्ट स्केल। Some factors initiating elementary evolutionary changes come, which are five factors that lead to change in species: mutation, gene flow, genetic drift, non-random mating, natural selection. First of all, we discuss mutation. Mutation is the change in sequence of an organism's DNA. New allele arise only by mutation and thus gene pool established. Mutation is the source of all variation.
जीन में म्यूटेशन आती जाएगी तो हमारी जीन पूल एक डिफरेंट ही तरह का अराइज हो जाएगा, और म्यूटेशन से ही वेरिएशन आती हैं। नेक्स्ट वन इज जीन फ्लो। इट इज़ द एक्सचेंज ऑफ जीन इन बिटवीन पॉपुलेशन। पॉपुलेशन के दरमियान दो डिफरेंट स्पीशीज इसको क्रिएट करती हैं। जीन फ्लो कैन इंट्रोड्यूस न्यू एलील इनटू आवर पॉपुलेशन, दस प्रोवाइडिंग न्यू जेनेटिक वेरिएशन। नेक्स्ट इज जेनेटिक ड्रिफ्ट। लॉस ऑफ वेरिएशन एलील और फ्रीक्वेंसीज ड्यू टू अ सडन इन्वायरमेंटल एक्ट दैट रिड्यूस द पॉपुलेशन। नेचुरल सिलेक्शन। इट इज़ अ प्रोसेस इन विच इंडिविजुअल्स विद पार्टिकुलर हेरिटेबल कैरेक्टर सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस एट अ हायर रेट देन अदर इंडिविजुअल्स। नेक्स्ट इज नॉन रैंडम मीटिंग। नॉन रैंडम मीटिंग अक्कर वेन इंडिविजुअल विद इन द पोर्शन ऑफ अ पॉपुलेशन आर मोर लाइकली टू मेट विच विद ईच अदर देन दे आर टू मेट विद इंडिविजुअल सेलेक्टेड एट रैंडम फॉर्म द पॉपुलेशन एट लार्ज। नेक्स्ट वन इज म्यूटेशन प्रेशर। इट इज़ द चेंज इन एलील फ्रीक्वेंसी ड्यू टू रिपीटेडली अक्रेंस ऑफ सेम म्यूटेशन। बार बार एक तरह की ही म्यूटेशन होती जाएगी तो वो फ्रीक्वेंसी को एलील की चेंज कर देगी। नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रेशर। दोज इन्वायरमेंटल फैक्टर दैट गिवन सम इंडिविजुअल इन अ पॉपुलेशन अ ग्रेटर चांस ऑफ सर्वाइविंग देन अदर्स increase the chance of certain allele to be passed on the next generation, not only the gene. For example, slow zebra are more easily to be eaten. Selection pressure में क्या है कि वो वाले characters और allele frequency next generation में pass करना जो कि ज़्यादा बेहतर है as compared to कि सिर्फ हमें gene ही नहीं pass करने। For example, इसकी example ऐसे देखे zebra को lion ने eaten करना है, eat करना है, तो जो स्लो ज़ेब्रा होगा वो जल्दी से ईट हो जाएगा। तो हमें इस तरह की भी अलील फ्रिक्वेंसीज पास आउट करनी है जो कि ज़ेब्रा को मोर फास्टर बनाए। ठीक है, थैंक यू गाइस फॉर लिसनिंग।